जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज आए हुए हैं मुजफ्फरगढ़ में एक्साइज ऑफिस में। आपके सामने कोई काम था दोस्त के साथ। एक चीज़ देखी है मैंने सरकारी दफ्तर के ऊपर। देखें, ये चिड़िया का घोंसला है। आपके सामने देखें, चिड़िया का घोंसला है। देखें, ये आपके सामने कितना प्यारा लग रहा है। देखें, ये घोंसला चिड़िया का बड़े प्यार और अदब से रखा हुआ है भाइयों ने इन दफ्तर में। सैल्यूट है इनके इस डिपार्टमेंट को। यह है आपके सामने चिड़िया का घोंसला, नेक्स्ट इसे बोलते हैं, नेस्ट।